दिस इज शेफ लता टंडन और टिफिन सीरीज में आज हम बनाने जा रहे हैं साउथ इंडियन टिफिन। यस, साउथ इंडियन टिफिन इज वन ऑफ द हेल्दीएस्ट टिफिन इन इंडियन cuisine और आज हम बनाने जा रहे हैं अमेजिंग नीर डोसा। यस, नीर डोसा इज एन फ्लफी पैनकेक स्टाइल वर्जन ऑफ डोसा। उसके साथ हम बनाने जा रहे हैं चिकन चेट्टिनाड और दो स्टाइल की चटनी बनाने जा रहे हैं। एक होगी बहुत ही स्पाइसी और एक होगी माइल्ड स्पाइस। तो चलिए बनाने चलते हैं नीर डोसा, चिकन चेट्टिनाड और टू स्टाइल ऑफ चटनी। तो लेट्स गो।